हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास वीवो कंपनी का मोबाइल है और आपके मोबाइल में आपको यहां पर साउंड में दिक्कत आता है, यहां पे आपके मोबाइल में साउंड यहां पर जो है नहीं आता है, कोई भी वीडियो वगैरह आप लोग यहां पर वॉच कर रहे हैं और साउंड में दिक्कत आता है, तो इसको जो है आप लोग यहाँ पर कैसे ठीक करेंगे, तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको यहाँ पर इसको ठीक करना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है कि आपको यहाँ पर अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है, क्योंकि रिस्टार्ट करने के बाद ज़्यादातर जो आपका प्रॉब्लम रहता है वो यहाँ पर ठीक हो जाता है। तो एक बार जो है आप लोग ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और कभी-कभी क्या होता है कि आपके मोबाइल में वॉल्यूम बटन आप लोग यहाँ पर जो है चेक करते हैं, तो पता चलता है कि आपने साइलेंट मोड में यहाँ पे रखा हुआ था। तो उसको भी आप लोग यहाँ पर चेक कर लीजिए कि कहीं आपने साइलेंट मोड में तो नहीं रखा है। अगर आपने साइलेंट मोड में रखा होगा तो उसको जो है साइलेंट मोड से हटा दीजिए, फिर आपको यहाँ पर प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। और कई बार क्या होता है कि आप लोग यहाँ पर ब्लूटूथ डिवाइस वगैरह यूज़ करते हैं, तो ऐसे में जो है आपके फ़ोन से ब्लूटूथ डिवाइस जो है कनेक्ट रहता है, ठीक है ना? तो इस वजह से भी प्रॉब्लम आता है। तो आप लोग यहाँ पर अपने मोबाइल में ब्लूटूथ डिवाइस को भी चेक कर लीजिए कि कहीं जो है आपके मोबाइल से ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्टेड तो नहीं है। अगर कनेक्ट है तो आप लोग उसको डिस्कनेक्ट कर दीजिए। और कई बार क्या होता है कि आपके मोबाइल में सॉफ्टवेयर अपडेट आ जाता है, बट आप लोग यहाँ पर सॉफ्टवेयर को अपडेट नहीं करते हैं, तो उसके वजह से भी आपको प्रॉब्लम आता है। तो आप लोग यहाँ पर अपने मोबाइल में सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लीजिए, ताकि आपको यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर ना आए। तो इन सभी तरीकों को आप लोग अप्लाई करिए अपने मोबाइल में, फिर आपका प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा।